Yeah, good evening everyone. This is another lecture of Lines and Angle class 9. Here we are discussing example number 3 first of all, which is given on page number 96, and it says in figure 6.11 OP, OQ, OR and OS are the four rays. We have to prove that angle POQ plus QOR plus SOR plus POS is equal to 360 degrees. So class, I have done this example for you. Just a moment. Surya, as you can see on screen as well, and I have done it the same question. I have done it in my copy, as you can see. A little change, Surya. Angle POQ I have written as angle 1. Angle QOR, you can see angle QOR is angle 2. Angle SOR is angle 3, and angle POS, which is made up of angle 5 and 4, is angle 6. You have to do construction in this question as well. You have to extend QO. You have to extend QO. Again, I'm telling you, you have to extend QO. QO ko aapne extend karna hai point T tak. Right? I repeat, QO ko aapne extend karna hai point T tak. And you have to prove that angle 1 plus 2 plus 3 plus 6 is equal to 360 degrees. Class, figure pe focus kijiye. QT ek straight line hai, jaisa ki aapko figure mein dikh rahi hai. To angle 1 plus 5 hoga 180 degree by linear pair. Surya, am I clear? Yes, sir. After that, see at the bottom. QT ke bottom pe dekhiye. Teen angles hai, angle 2 plus 3 plus 4 equal to 180 degree hai. But this time you won't write linear pair. This time you will write sum of angles lying on a straight line is 180 degree. Give them equation number 1 and 2 as I have given. Now add both the equations. If you will add both of them, you will get 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 equal to 180 plus 180, that is 360. Bas ek step dhyan mein rakhna hai, 4 or 5 ko ikatthe likhna hai, aur 4 or 5 milke kya bana rahe the, kaun sa angle bana rahe the? Angle 6, right? So 4 plus 5 together are making angle 6. So answer is angle 1 plus 2 plus 3 plus 6. 4 or 5 ki jagah maine 6 likh diya, equal to 360 degree, and this is what we were supposed to prove, right? This one question, we covered it in our previous video as well, but still I would like to explain this question to you. So I have done it by another method and I have explained it to you. Now please turn to page number 98, Surya. Page number 98, NCERT. In this you can see two lines are given, M and N, which are intersected by a transversal, small l. Beta, transversal ek aisi line hoti hai, jo kya karti hai? Do parallel line ko normally divide karti hai. Isme aapko bas ye bata rakha hai beta, एंगल 1 और 3 वर्टिकली अपोजिट है फिगर में, 2 और 4 भी वर्टिकली अपोजिट है, एज यू कैन सी 5 एंड 7 आर वर्टिकली अपोजिट, 6 एंड 8 आर आल्सो वर्टिकली अपोजिट, राइट? एंगल 1 और 8 क्यों इक्वल है सूर्या? 1 और 5 सॉरी कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है, कॉरेस्पॉन्डिंग. आप ये एफ, लेटर एफ देख सकते हैं, या दो L भी देख सकते हैं. ये देखिए, लेटर F भी नज़र आ रहा होगा. ये दो नॉर्मल, उसमें ये आपको ये दो पैरेलल लाइन बनानी है, राइट? ओके, सेम वे में ध्यान से देखिए, एंगल 2 और 6 हमारे इक्वल हैं, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल. ऐसे ही 8 और 4 भी इक्वल हैं, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स. ऐसे ही 7 और 3 भी इक्वल हैं, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, राइट? ओके, आफ्टर दैट, एक सेकेंड सूर्या, ये वन सेकेंड. आफ्टर दैट ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, एंगल 4 और एंगल 6 जेड बना रहे हैं, 4 एंड 6, और 3 और 5 भी जेड बना रहे हैं, तो ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हो गए. आप इसमें भी देख सकते हैं, यहाँ दो पैरेलल लाइन प्रॉपर दे रखी हैं और ये डिफरेंट एंगल्स दे रखे हैं. अगर ऑल्टरनेट एक्सटीरियर की बात करें तो एंगल 1 और 7 है और 2 और 8 है, और सेम साइड और ट्रांसवर्सल पे, यानी कि को इंटीरियर एंगल, उनका सम 180 होता है, याद रखिए. पर ये तभी होता है जब एम और एन पैरेलल हो. फिगर 6.19 में आप देख सकते हैं, एंगल 4 प्लस 5 इक्वल टू 180 है और एंगल 3 प्लस 6 भी इक्वल टू 180 है, राइट?
तो ये कुछ एक्सियम्स हैं, मैं रीड कर लेता हूँ आपके लिए. इफ़ ए ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट टू पैरेलल लाइन देन ईच पेयर ऑफ द कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इज इक्वल. एक्सियम 6.3, ये देखिए जैसे कि इसमें बी क्यू और सी एस अगर पैरेलल हैं तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल भी इक्वल होंगे. एक्सियम 6.4 गिवन ऑन पेज नंबर 99 सेज दैट इफ अ ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट टू लाइंस सच दैट द पेयर ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल देन द लाइंस आर पैरेलल टू वन अनदर एज वेल. अगर किसी और तरीके से एंगल के पेयर इक्वल हो तो लाइन ए बी और सी डी पैरेलल होंगी. अभी मैं आपको क्वेश्चंस में भी ये चीज़ें करके बताऊंगा सारी. देन वी आर कमिंग टू थ्योरम 6.2 गिवन ऑन पेज नंबर 100. प्लीज़ अपनी एनसीईआरटी खोल लीजिए. इफ़ अ ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट टू पैरेलल लाइन देन ईच पेयर ऑफ द ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इज इक्वल. ये दोनों ऑल्टरनेट हैं, जेड वाले आपको पता ही है, राइट. यहाँ नेम भी दे रखे हैं, देखिए बी क्यू आर और पी क्यू ए और बी क्यू आर और क्यू आर सी. ऑलरेडी ये चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं सूर्या, मैं बस ये थ्योरम्स रीड कर रहा हूँ आपके लिए, राइट. इफ अ ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट टू लाइन सच दैट अ पेयर ऑफ ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इज इक्वल देन द टू लाइन्स आर पैरेलल. वैसे ही किसी और मेथड से अगर आप इक्वल कर लेंगे तो लाइन्स पैरेलल होंगी. थ्योरम 6.4 सेज दैट इफ आ, प्लीज अपनी बुक में देखिए पेज नंबर 100 पे सेकेंड लास्ट थ्योरम. इफ अ ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट टू पैरेलल लाइन देन ईच पेयर ऑफ द इंटीरियर एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल इज सप्लीमेंट्री. सिमिलरली थ्योरम 6.3 सेज इफ अ ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट टू लाइन सच दैट अ पेयर ऑफ इंटीरियर एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल इज सप्लीमेंट्री. मतलब को इंटीरियर एंगल जो होते हैं उनका सम 180 होता है बेटा. और एक और ये थ्योरम है थ्योरम 6.6, लाइन्स विच आर पैरेलल टू द सेम लाइन आर पैरेलल टू ईच अदर एज वेल. ठीक है ना, आपस में पैरेलल होती है. टू स्टार्ट विथ क्वेश्चन नंबर 1 सूर्या, एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर 1 देख लीजिए. एक फिगर आपको गिवन है जैसा कि आप देख सकते हैं क्वेश्चन में. आई रिपीट, एक फिगर आपको गिवन है, आप क्वेश्चन में देख सकते हैं. आपको x और y की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और फिर ये शो करना है कि ए बी और सी डी जो हैं आपस में पैरेलल हैं एक दूसरे के, राइट. अच्छे से फिगर देख लीजिए, पैरेलल करना है तो समा उनके ऑल्टरनेट या ये बराबर करने पड़ेंगे. ठीक है, अब सॉल्यूशन सामने भी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं और यहाँ कॉपी में भी मेरे पास है. पहले तो ऐसे फिगर बना लेना है जैसे वहाँ बना हुआ था. एंगल 150 डिग्री दिया हुआ है और एंगल 2 130 डिग्री दिया हुआ है. ध्यान से देखिए, x प्लस एंगल 1 जो है वो लीनियर पेयर बनाएंगे. तो x प्लस एंगल 1 जो है वो 180 डिग्री के इक्वल है. लीनियर पेयर बना रहे हैं ना एक ही लाइन पर, ध्यान से देख लीजिए सूर्या, दे आर फॉर्मिंग लीनियर पेयर, राइट. तो x प्लस एंगल 1 इक्वल टू 180 है, एंगल 1 दिया हुआ है 50 डिग्री. 50 को राइट साइड पे ले जाइए, x आ जाएगा 180 माइनस 50 यानी कि 130 डिग्री. और ऐसे ही y और एंगल 2 बताइए क्यों इक्वल है सूर्या. नहीं नहीं ध्यान से देखिए, ये x बन रहा है, आपको ये x नहीं नजर आ रहा है, x वाले वर्टिकली अपोजिट होते हैं, वहाँ लिखा भी हुआ है मैंने. ध्यान से देखिए, y और 2 बराबर है, वी ओ ए यानी कि वर्टिकली अपोजिट एंगल्स. तो एंगल 2 बेटा 130 दिया हुआ है तो y भी 130 हो जाएगा. अगर 1 और 2 को आप कंपेयर करोगे तो x और y दोनों 130 ईच हो गए हैं, पर ये किसी और मेथड से हमने इक्वल किए हैं 130 के. तो हम लिख सकते हैं बट दिस इज़ अ पेयर ऑफ ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, हैंस ए बी इज पैरेलल टू सी डी. आई होप क्वेश्चन नंबर 1 इज क्लियर सूर्या. ओके, नाउ वी आर मूविंग टू क्वेश्चन नंबर 2. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी रीड क्वेश्चन नंबर 2 टू यू. क्वेश्चन नंबर 2 इज गिवन, एज यू कैन सी इट इज गिवन ऑन पेज नंबर 104. इन द गिवन फिगर ए बी इज पैरेलल टू सी डी, सी डी इज पैरेलल टू ई एफ, वाई रेशो जेड इज गिवन टू अस 3:7, वी हैव टू फाइंड आउट एक्स. फिगर आपको गिवन है बेटा. अब सूर्या ध्यान से इसका प्रूफ देख लीजिए नेक्स्ट पेज पर. आप पहले तो एक काम करना है, आपको ऐसे ही फिगर बनाना है जैसे मैंने बना रखा है, राइट. फिगर को ध्यान से देखिए, एक्स वाई और वाई के साथ मैंने एंगल 1 दिया है. सबसे पहले वाई, हमें वाई रेशो जेड दिया हुआ था, वाई था 3, वाई रेशो जेड गिवन था 3:7. आई रिपीट,
y ratio z was given to us, it was 3:7. तो सबसे पहले बेटा करना क्या है, लेट कर लो y is equal to 3a और z is equal to 7a, इतना मान लेना है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, y और एंगल 1 लीनियर पेयर बना रहे हैं, अगर आपको दिख रहा है तो। आई रिपीट, y एंड एंगल 1 आर फॉर्मिंग लीनियर पेयर। तो आप ऐसे लिख सकते हैं, y प्लस एंगल 1 इक्वल टू 180 लीनियर पेयर। तो एंगल 1 हो जाएगा, y को राइट साइड पे ले जाइए, एंगल 1 हो जाएगा 180 माइनस y, राइट। इसे इक्वेशन नंबर 1 दे दीजिए। अब देखिए, CD और EF आपस में पैरेलल हैं, और अगर CD और EF आपस में पैरेलल हैं तो एंगल 1 और z बराबर होंगे, राइट, क्योंकि ऑल्टरनेट इंटीरियर है। z दिख रहा है आपको, z z बनता हुआ सूर्य, ये देखिए ध्यान से, z बन रहा है। यहाँ भी मैं दिखा देता हूँ वीडियो में भी, ये देखिए z बन रहा है। तभी एंगल 1 और z आपस में इक्वल है, 1 के प्लेस पे लिखिए 180 माइनस y इक्वल टू z आ जाएगा। y को राइट साइड पे ले जाइए, 180 इक्वल टू 3 प्लस y, z की जगह 7a और y की जगह 3a लिख दीजिए, 7a प्लस 3a आ जाएगा 10a इज इक्वल टू 180, a आ जाएगा 18 डिग्री, राइट। हमें लेकिन वैल्यू किसकी निकालनी थी बेटी, बेटा ए आ गया 18 डिग्री, एक्स और वाई की। तो एक्स कितना था हमारा बताइए, अगर आपको ध्यान हो, एक्स तो निकाला ही नहीं अभी मैंने, पहले मुझे वाई और जेड की वैल्यू आएगी यहाँ से मेरे पास। वाई कितना आ गया, वाई 3a था और ए आया 18, तो वाई आ गया 3 × 18 54 डिग्री। ये एडिशनली लिख लीजिए, अभी मैं पिक दोबारा से आपको भेज दूंगा, ये लिखा नहीं हुआ मैंने पिक में। और Z बेटा कितना था, Z था 7a, तो 7 × 18 126 डिग्री आ गया। ये क्वेश्चन थोड़ा सा यहाँ कंप्लीट नहीं है, पर वीडियो में पूरा कंप्लीट कर रहा हूँ। अब इसके बाद मुझे बताइए, सूर्या ए बी सी डी के पैरेलल थी। आई रिपीट, अगर ए बी सी डी के पैरेलल थी बेटा, आप कह रहे हो x निकालना है, तो x प्लस वाई 180 है को इंटीरियर एंगल से, सी आई ए मतलब को इंटीरियर एंगल, ठीक है। और y अभी अभी हमारा कितना आया, 54 आया। मैं इसकी पिक आपको दोबारा से भेज दूंगा, आई रिपीट। तो x आ रहा है 180 माइनस 54, यानी कि 126 डिग्री आ रहा है। वीडियोग्राफी जो मैं कर रहा हूँ उसमें मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया, और पिक मैं आपको दोबारा से भेज दूंगा, राइट, इस सेकंड क्वेश्चन की खासकर फिर से। ओके, नेक्स्ट आई हैव डन इज क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 एक बार देख लीजिए सूर्या। क्वेश्चन नंबर 3 सेज, इन द गिवन फिगर 6.30, इफ ए बी इज पैरेलल टू सी डी, ई एफ इज परपेंडिकुलर ऑन सी डी एंड एंगल जी ई डी इज 126 डिग्री, फाइंड एंगल ए जी ई, जी ई एफ एंड एफ जी ई। फिगर आप देख सकते हैं यहाँ वीडियो में, तो मैं फिगर दिखा रहा हूँ, आप भी सूर्या देख सकते हैं। आपको इस फिगर की कंप्लीट पिक मैंने भेजी थी, ये देखिए, ये आपके सामने है फिगर। मैंने थोड़ा सा चेंज किया, मैंने एंगल नंबरिंग लिख दिया है बेटा। ज़रा देखो, ए बी पैरेलल टू सी डी है, और एंगल 1 मैंने 90 लिया है, एंगल जी ई डी 126 दिया हुआ है, पूरा जी ई डी को मैंने एंगल 4 लिया है। आई रिपीट, जी ई डी को मैंने एंगल 4 लिया है, ओके सर, ओके। और एंगल 2 लिया है जी ई एफ को, यहाँ मैंने ऊपर नेम भी दिए हुए हैं, ए जी ई को 6, जी ई एफ को 2 और एफ जी ई को एंगल 5 लिया है। okay, आप देख सकते हैं अच्छे से, आप ज़रा ध्यान से देखिए, ए बी और सी डी पैरेलल हैं, ए बी और सी डी पैरेलल हैं, और एंगल 1 जो है 90 है, तो एंगल 3 और 1 दोनों इक्वल होंगे ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल से, ऑल्टरनेट इंटीरियर है, वेरी राइट। अगर आप ध्यान से देखें तो जेड बन रहा है, मैं आपको यहाँ जेड बना के दिखा सकता हूँ, ये देखिए। तो एंगल 3 और 1 ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल से बराबर है। एंगल जी ई डी यानी कि एंगल 4 126 डिग्री गिवन है। आई रिपीट, एंगल जी ई डी यानी कि एंगल 4 126 डिग्री गिवन है। ध्यान से देखिए, जी ई डी किस किस से मिलके बन रहा है, जी ई डी मिलके बन रहा है एंगल 1 प्लस एंगल 2 से, यानी कि एंगल 4 जो है 1 और 2 से मिलके बन रहा है, और एंगल 1 की जगह बेटा ये 90 लिख लिया मैंने,
तो 90 प्लस एंगल 2 आ गया 126, 90 को राइट साइड पे ले जाइए, एंगल 2 आ जाएगा 36 डिग्री। इतना क्लियर है? एंगल 2 आ गया 36, और एंगल 2 वॉज नथिंग बट एंगल GEF। तो यहाँ पहला आंसर लेफ्ट हैंड पे आप देख सकते हैं, एंगल GEF आ गया 36। और ध्यान से देखिए, 5 और 6 लीनियर पेयर बना रहे हैं बेटा, पर पहले एंगल 5 निकालना पड़ेगा। ये बॉटम पे किया हुआ है 2 प्लस 3 प्लस 5, कौन से ट्रायंगल में ये एंगल सम प्रॉपर्टी लगा रखी है बताएंगे? सूर्य, अगर आप ध्यान से देखें तो ये एंगल सम प्रॉपर्टी लगा रखी है एंगल GEF के अंदर। वेरी राइट, GEF में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाई है। एंगल 2 की जगह 36, 3 की जगह 90, और 5 हमें निकालना है। तो एंगल 5 आ जाएगा 180 माइनस 26, यानी कि एंगल 5 आ जाएगा 54 डिग्री। राइट सर। अब इसके बाद यहाँ पर ऊपर ये दूसरा वाला आ गया एंगल 5, यानी कि FGE आ गया। इसके बाद ऊपर कर रखा है, राइट साइड पे देखिए आप, 5 प्लस 6 इक्वल टू 180 है लीनियर पेयर से। एंगल 5 अभी 54 आया, तो एंगल 6 आ जाएगा 180 माइनस 54, यानी कि एंगल 6 आ जाएगा 126 डिग्री। तो एंगल 6 वॉज नथिंग बट एंगल AGE, यहाँ मैं लिख देता हूँ, ये एंगल 6 आ गया। इससे पहले आया था एंगल 5 जो कि आया था 54 डिग्री, और इससे पहले आया था एंगल 2 यानी कि 36 डिग्री। ओके सूर्या, नाउ मूविंग ऑन क्वेश्चन नंबर 4, विच सेज इन द गिवन फिगर इफ PQ इज पैरेलल टू SST एंड एंगल PQR इज इक्वल टू 110 डिग्री एंड एंगल RST इज इक्वल टू 130 डिग्री, यू हैव टू फाइंड एंगल QRS। सूर्य आप बोल रहे हैं तो मैं क्वेश्चन नंबर 4 के बाद हॉल्ट दे सकता हूं आपको, ताकि आप अच्छे से इतना कर लें। राइट, क्वेश्चन नंबर 4 ध्यान से देख लीजिए सूर्या, क्वेश्चन नंबर 4 के बाद हम हॉल्ट देंगे, क्वेश्चन नंबर 5 और 6 नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आई रिपीट, ओके, ये देखिए, ये रहा क्वेश्चन नंबर 4, ध्यान दीजिए सूर्या। फिगर आपको गिवन है, फिगर में मैंने नेमिंग कर ली और छोटी सी कंस्ट्रक्शन की है बेटा, एक्सटेंड किया है PQ को, ये जो PQ लाइन है इसको एक्सटेंड किया है बी पॉइंट तक, सच दैट ये इंटरसेक्ट करेगी SR को A पॉइंट पे, और AB और ST आपस में पैरेलल होंगे। आई होप फिगर आपको क्लियर है सूर्या, ये राइट साइड पे AB लिखा है और ST लिखा है। ओके, गिवन है एंगल 1 है 110 डिग्री, सबसे पहले एंगल 1 प्लस 2 180 होगा बेटा, क्योंकि PQA जो है वो एक स्ट्रेट लाइन है। ये देखिए PQA स्ट्रेट लाइन है, तो एंगल 1 प्लस 2 180 होगा। एंगल 1 की जगह लिखिए 110 डिग्री, यहाँ से एंगल 2 की वैल्यू निकाल लीजिए, कितनी आ जाएगी 180 माइनस 110 यानी कि 70 डिग्री। इसके बाद ध्यान से देखिए, ये वाली जो ST थी वो AB के पैरेलल थी। सूर्या आप राइट साइड पे देख रहे हैं, ये ST लिखा है और ये AB लिखा है, राइट, ST और AB आपस में पैरेलल हैं, और अगर ये पैरेलल हैं तो बेटा ये 5 और 6 को इंटीरियर हो जाएंगे, एंगल 5 प्लस 6 इक्वल टू 180 डिग्री को इंटीरियर एंगल। इन्हें को इंटीरियर कहते हैं, या इन्हें एंगल्स ऑन द सेम साइड और ट्रांसवर्सल आर सप्लीमेंट्री भी कहते हैं। तो एंगल 6 था 130 बेटा, तो एंगल 5 आ गया 50, तो अब 5 और 4 दोनों बराबर हैं वर्टिकली अपोजिट से, तो एंगल 4 भी आ गया कितना 50 डिग्री। मैं आपको दिखा देता हूँ एंगल 4 फिगर, ट्रायंगल QAR के अंदर आप देख सकते हैं 5 और 4 वर्टिकली अपोजिट है। अब इसके बाद कुछ नहीं करना, QRA में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाइए, एंगल 2 प्लस 3 प्लस 4 इक्वल टू 180 डिग्री, 2 की जगह 70 लिखिए, 4 की जगह 50 लिखिए, एंगल 3 की जगह एंगल 3 लिखिए, एंगल 3 सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 60 डिग्री, और हमें यही करना था, एंगल 3 यानी कि QRS फाइंड आउट करना था, वो हमारा 60 डिग्री आ गया। थैंक यू।